₹101 मानी श्री सरमन सनात राम लड़ाईते सादिकपुर और ₹20 मानी श्री श्री राम सनात सुरेश जाटव सादिकपुर के रहने वाले हैं। ये दान भिजवा रहे हैं और कहना है चोच कटा को खाए और अंजिल मर मंदिर को करके चलो से सलाद बोला
20 रुपए का दाना है माननीय श्री हरनाम सिंह यादव जी की तरफ से और लिखा है होली। चलो बिल्कुल सुनाएंगे होली। बढ़िया भाई। तो एक पत्नी अपने पति से बोली और ये बढ़िया। तो होली उस समय की सुनाने जा रहे हैं